नॉइस कलर फिट माइटी स्मार्ट वॉच के बारे में आप लोगों से बहुत सारी डिटेल शेयर करने वाला हूँ। ये दोस्तों नॉइस कलर फिट माइटी स्मार्ट वॉच है। ये वन ऑफ द बेस्ट अमेजिंग स्मार्ट वॉच है। ये स्मार्ट वॉच में दोस्तों 1.96 इंच का दोस्तों TFT डिस्प्ले आता है। इसमें ब्लूटूथ कॉलिंग का सपोर्टिंग है। इसमें 100+ स्पोर्ट मोड से 100+ क्लाउड वॉच फेसेस है। इसमें आप लाइव स्पोर्ट एक्सप्लोर देख सकते हो। मल्टीपल स्पोर्ट मोड देखने को मिल जाएगा। इस स्मार्ट वॉच में आपको बहुत सारी फीचर्स देखने को मिलेगा। हेल्थ एंड वेलनेस ट्रैकिंग, डेली एक्टिविटी ट्रैकिंग, नोटिफिकेशन अलर्ट, DND मोड, फाइंड माई फोन, फाइंड माई वॉच का भी फीचर देखने को मिल जाएगा। कैमरा एंड म्यूजिक कंट्रोलिंग, इसमें आपको SMS, नॉर्मल टेक्स्ट मैसेजिंग, इसमें वेदर अपडेट, अलार्म क्लॉक, इसमें आपको वाइब्रेशन अलर्ट, अगर किसी भी पर्सन का कॉल या मैसेज आएगा तो आपका ये स्मार्ट वॉच वाइब्रेट करेगा। SOS अलर्ट का भी फीचर्स दिया गया है इसमें अप टू 7 डेज बैटरी लाइफ है। अगर आप एक बार ये स्मार्ट वॉच को 100% चार्ज फुल कर लेते हो, कम से कम आप इसे 7 डेज तक यूज कर सकते हो। इसमें ब्लूटूथ वर्जन V5.3 है। IP67 का प्रोटेक्शन आता है। वाटर स्वीट डस्ट डिस्प्ले रेजिस्टेंस आता है। ये स्मार्ट वॉच अगर पानी में गिर जाता है, पानी से भीग जाता है, पसीना से भीग गया या इसमें धूल मिट्टी पड़ जाता है तो ये स्मार्ट वॉच खराब नहीं होगा, क्योंकि इस स्मार्ट वॉच में IP67 का प्रोटेक्शन आता है। और ये वन ऑफ द बेस्ट अमेजिंग स्मार्ट वॉच है दोस्तों। जब आप ये स्मार्ट वॉच को यूज करोगे तो स्मार्ट वॉच के अंदर जितनी भी फीचर्स है, तमाम फीचर्स, तमाम ऐप आपको समझ में आ जाएगा। अभी के टाइम पे इस स्मार्ट वॉच को लाखों लोग परचेज भी करे, लाखों लोग इसे यूज भी करे। लाखों लोगों का जो पर्सनल एक्सपीरियंस रहा इस स्मार्ट वॉच को लेके, वो वन ऑफ द बेस्ट और अमेजिंग रहा। मार्केट में ये स्मार्ट वॉच बहुत ज्यादा डिमांडेड चल रहा है और अभी के टाइम पे इस स्मार्ट वॉच को लाखों लोग परचेज भी कर रहे हैं दोस्तों। तो वीडियो को अब मैं यहीं पे एंड करता हूँ। आई होप अगर आप लोगों को मेरा ये इन्फॉर्मेशन पसंद आया, अच्छा लगा, प्लीज दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर करना। अगर आप दोस्तों मेरे चैनल पे पहली बार आए, पहली बार विजिट किया, प्लीज दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। फिर मिलते हो एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब के लिए बाय बाय दोस्तों।